पानी छो घर में लगल तो खाना पीना केना खाए छो ऐसे में सहल रहे छौ कोई उपाय नहीं चौकी पे चौकी टा तो हम चौकी देने छो पूरे सौसे टोला यह स्थिति छो बीच पंतर में सरकार के द्वारा अभी तक कोई चूड़ा शक्कर कहीं कुछ नहीं। जिलाधिकारी महोदय से निवेदन है यथाशीघ्र ऐसा जगह पर तोरा संज्ञान ले सर।